गांव की एक तरफ से ये अजीबोगरीब जानवर चला आता है और दूसरी तरफ इस जैसा एक और जानवर आ जाता है और फिर गांव के बीचों बीच भयानक तरीके से लड़ना शुरू कर देते हैं। तभी ये किसान दौड़ता हुआ आता है और एक एक करके उनको सींग से पकड़ लेता है। फिर इन दोनों को बहुत सारा खाना खिलाता है। तभी रेस्क्यू टीम आ जाती है और उन्हें एक हेलीकॉप्टर की मदद से लटका कर ले जाया जाता है। फिर किसान उदास होकर बैठ जाता है क्योंकि आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।